एक जंगल में एक कौवा रहता था। उसके जीवन में कोई कष्ट नहीं था और अपने जीवन से पूरी तरह से संतुष्ट था। एक दिन वह उड़ते हुए एक सरोवर के किनारे पहुंचा। वहां उसने एक विशाल सफेद और सुंदर हंस को देखा। उसे देखकर वह सोचने लगा, यह हंस कितना सौभाग्यशाली है जो इतना सफेद और सुंदर है। इधर मुझे देखो, मैं कितना काला और बदसूरत हूं। ये हंस अवश्य इस दुनिया का सबसे खुश पक्षी होगा। वह हंस के पास गया और अपने मन की बात उसे बता दी। सुनकर हंस बोला, नहीं मित्र, वास्तव में ऐसा नहीं है। पहले मैं भी सोचा करता था कि मैं इस दुनिया का सबसे सुंदर पक्षी हूं, इसलिए बहुत खुश था। लेकिन एक दिन मैंने तोते को देखा जिसके पास 2 अद्भुत रंग है। उसके बाद मुझे यकीन है कि वही दुनिया का सबसे सुंदर पक्षी है। हंस की बात सुनने के बाद कौवा तोते के पास गया और पूछा कि क्या वह दुनिया का सबसे खुश पक्षी है। तोते ने उत्तर दिया, मित्र, मैं भी सोचा करता था कि मैं दुनिया का सबसे खुश पक्षी हूं, जब तक मैंने मोर को नहीं देखा था। मोर के पास कई अद्भुत रंग हैं जो मन को मोह लेते हैं। इसके बाद कौवा मोर की खोज में निकला। उड़ते उड़ते वह एक चिड़ियाघर पहुंचा। वहां उसने देखा एक शानदार मोर जिसे बहुत सारे लोग देखने आए थे। उसका पिक्चर ले रहे थे। सबके जाने के बाद कौवा मोर के पास गया और पूछा, मित्र, तुम कितने सौभाग्यशाली हो जो तुम्हारी सुंदरता के कारण हर रोज हजारों लोग तुम्हें देखने आते हैं। और मुझे देखो, मुझे तो लोग अपने आसपास भी फटकने नहीं देते, देखते ही भगा देते हैं। तुम इस दुनिया के सबसे खुश पक्षी हो ना। कौवा की बात सुनकर मोर उदास हो गया। वह बोला, मित्र, मुझे भी अपनी सुंदरता पर बड़ा गुमान था, लेकिन मेरी सुंदरता के कारण मैं यहाँ कैद हूँ। यहाँ हर तरह के पक्षी कैद हैं, सिर्फ कौवा नहीं। इसलिए पिछले कई दिनों से मैं सोचने लगा हूँ, काश मैं कौवा होता तो कम से कम आजादी से बाहर घूम सकता और तब मैं इस दुनिया का सबसे सुखी और खुश पक्षी होता। दोस्तों, हम हमेशा दूसरों को देखकर व्यर्थ ही स्वयं की तुलना उनसे करने लगते हैं और दुखी हो जाते हैं। भगवान ने सबको अलग बनाया है और अलग गुण दिए हैं। हम उसका महत्व नहीं समझते और दुख के चक्र में फंस जाते हैं। इसलिए दूसरों के पास जो है उसे देखकर दुखी होने के बजाय हमारे पास जो है उसके साथ खुश रहना चाहिए। खुशी बाहर ढूंढने से नहीं मिलती, वह तो हमारे अंदर ही छिपी हुई होती है।